नमस्ते किसान भाइयों, आज फिर आदित्य गॉड फार्म की ओर से लेकर आया हूँ आपके लिए बर्बरी प्रेग्नेंट बकरियाँ। जो भी मेरी किसान भाई देखने व रखने के और पालने के शौकीन है वो आदित्य गॉड फार्म पर संपर्क कर सकते हैं। किसान भाइयों, आदित्य गॉड फार्म पर आज फिर न्यू लॉट बर्बरी बकरी का क्रॉस का आया है। जो भी मेरे किसान भाई प्रेग्नेंट बकरियाँ लेने के इच्छुक हैं वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। कुछ बकरियाँ बच्चों वाली हैं, कुछ प्रेग्नेंट हैं। मैं आपको एक तरफ से बकरियां दिखाना स्टार्ट करता हूं। आप यहां से देखिएगा, सारी बर्बरी बकरियां। जैसे कि एक ये है बर्बरी, ये भी 2-4-8 दिन में बच्चे दे देगी। एक ये बकरी है, ये भी बच्चे देने के लिए तैयार है। एक बर्बरी, ये भी 8-10 दिन बच्चे देने लेगी। एक ये बकरी है, इसके साथ ये 2 बच्चे आए हुए हैं। सारी बर्बरी बकरियां। एक बकरी है, इसने आज रात को बच्चा दिया है किसान भाइयों। जैसे कि आप देख सकते हो, इसके नीचे बच्ची है। एक बकरी है रॉकेट एयर में, इसके भी साथ 2 बच्चियां आई है। एक बकरी है, आप देख सकते हो, ये भी अच्छे फ्रेम में, बड़े फ्रेम में बकरी है ये भी। एक ये बर्बरी है, ये भी 2-4-8 दिन लेगी बच्चे देने में। सारी प्रेग्नेंट बकरियां। ये देखिए किसान भाइयों, ये सारे बच्चे इन्हीं के साथ में। एक ये बकरी है। जो भी मेरे किसान भाई पालने रखने के शौकीन है वो संपर्क कर सकते हैं। इस बकरी के साथ ये बच्चा होगा। एक ये बकरी, ये आजकल में ही बच्चे देगी। एक आप ये देख सकते हो, अच्छे फ्रेम में मुंडी। ये भी प्रेग्नेंट बकरी है। एक ये किसान भाई देख सकते हो, एक ये बकरी है। ये आज शाम या कल सुबह तक ये बच्चा दे देगी। फुल तैयारी पर है ये बकरी। आज शाम या कल सुबह तक ये बच्चे देगी। जो भी मेरे किसान भाई प्रेग्नेंट बर्बरी बकरियां लेना चाहते हैं वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपको एक ब्रीडर और हम दिखा देते हैं। ये ब्रीडर आया हुआ है इन बकरियों के साथ के लिए। अदंत ब्रीडर है। आपको और भी एक आध बकरियां दिखाता हूँ। एक बकरी है, इसके साथ भी 2 बच्चे हैं। ये इसमें एक नर एक मादा है। ये 2 बच्चे इस बकरी के साथ आए हुए हैं। छोटे बच्चन वाली एक और कहाँ है भैया? एक ये बकरी किसान भाइयों, इसके साथ भी बच्चा है। इसका बच्चा ये। जो भी मेरे किसान भाई बर्बरी बकरियां, सिरोही बकरियां, जकराना, बीटल, गुजरी, हंसा, ब्लैक बंगाल, जो भी बकरियां लेना चाहते हैं वो आदित्य गॉड फार्म पर संपर्क कर सकते हैं। अपना संपर्क नंबर होगा 8755446997। अपना एड्रेस होगा जसवंत नगर, इटावा, उत्तर प्रदेश। धन्यवाद मेरे किसान भाइयों। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब चैनल करें। धन्यवाद।